हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी A15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पे बात करते समय अगर आपके मोबाइल फ़ोन से आवाज़ नहीं आती है ना, आवाज़ नहीं आ रही है मोबाइल फ़ोन से, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन से है ना आवाज़ नहीं आती, यानी कि फ़ोन पे बात करते हैं तो आवाज़ नहीं आती। तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है? सॉफ्टवेयर लिखेंगे तो नीचे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो इसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ये ऐप होता है, इसे आपको ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ये 3 ऑप्शन होते हैं, 3 में से बीच वाला ये ब्राउज़ का ऑप्शन आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना नीचे आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने ये 3 डॉट का ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज आएगा। इसमें आपको नीचे की साइड ना स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है? अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना ऊपर की साइड में, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में ना थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है? तो ध्यान रखिएगा, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको ऊँगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड में फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है, इसके अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन से जो आवाज़ नहीं आ रही है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो दोस्तों, इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?